1 2 3 4। सोच रहे हो मैं क्या कर रही हूँ इन सिक्कों से? इन सिक्कों से मैं वो गलती बचाने जा रही हूँ जो 90% लोग कर देते हैं, अपने किचन की प्लेटफॉर्म को बनाते हैं। नियर किचन सिंक एरिया वी नीड टू प्रोवाइड दिस वाटर स्टॉपेज पट्टी, राइट? बट क्या होता है कि ये वाटर स्टॉपेज पट्टी कुछ टाइम के बाद लीक होके टूट जाती है, गिर जाती है, क्योंकि इसकी स्ट्रेंथ वीक हो जाती है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वी यूज कॉइन। देखिए ये मार्किंग लिए जा रही है, हम कॉइन से थोड़ी इस मार्किंग को बड़ी लेते हैं ताकि हम पट्टी को एडजस्टमेंट करने के लिए, आगे पीछे खींचने के लिए हमारे पास जगह हो। वी हैव प्रोवाइडेड दिस स्मॉल कॉइन विथ एरल। अब हमारे मोहर भाई इसे फिट करने वाले हैं। देखिए किस तरह से ये कॉइन इस पट्टी के अंदर जाएगा और इट विल गिव स्ट्रेंथ। सी यहाँ पे दिख रहा है।